जीजू मुझे आपसे एक बच्चा चाहिए। इतना सुनते ही उसकी बड़ी बहन जाग जाती है और कहती है, अरे चल क्या रहा है, तुम दोनों कर क्या रहे हो और तुम्हें शर्म नहीं आती, तुम्हें जीजू से बच्चा चाहिए। तब वह कहती है, अरे दीदी ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन उसकी दीदी कुछ भी सुनने के लिए तैयार नहीं होती है। फिर वह कहती है, इसीलिए तुम बार बार हमारे पास आती हो ताकि अपने जीजू से चक्कर चला सको। तब उसकी छोटी बहन एक ऐसी बात बताती है जिसे सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। लेकिन उससे पहले, अगर तुम श्री राम के सच्चे भक्त हो तो इस वीडियो को लाइक करे और सब्सक्राइब कर लो और कमेंट में जय श्री राम लिख देना। कहती है, दीदी आप जानती हैं, लाख कोशिश के बाद भी मुझे बच्चा नहीं हुआ और आपको जुड़वा बच्चे हैं। हमारे पति ने कहा बाहर से बच्चा गोद लेने से अच्छा है घर के बच्चे को गोद लिया जाए। तब उसकी दीदी कहती है, क्या तुम सच बोल रही है? अगर ऐसी बात थी तो तुम्हें मुझे पहले ही बताना चाहिए था और तुम्हारा तरीका गलत था। बाकी मैं तुम्हें अपना बच्चा देने के लिए तैयार हूँ। मैं जानती हूँ तुम उसे मुझसे ज्यादा प्यार करोगी। दीदी आपने मुझे अपना बच्चा देकर बहुत बड़ा उपकार किया है, थैंक्स।